भाई अपना भी शूट हो रहा है भाई। भाई रैंडम पब्लिक बंदे शूट कर रहे हैं। भाई क्या सीन हो रहा है, क्या सीन हो रहा है। मुझे तो ये पसंद नहीं है बिल्कुल भी। तो आपने को सीधी चलानी पसंद है। हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। दिस इज अनव जैद, यू आर नाउ वाचिंग प्रो ब्लू 15। आई होप सभी अच्छे हो गए एंड वेलकम टू अनदर व्लॉग्स। तो गाइस आप देख ही सकते हो आज क्या सीन है। आज है 5 गाड़ियाँ और मैं पिछली बार भी इनके साथ राइड कर चुका हूँ। MT स्नाइपर और ये डोमिनार और ड्यूक 390 भी थी पिछली बार। भाई हमारे दोस्त निकल गए, जो पिछले व्लॉग में आप लोगों ने देखा होगा, लड़ाई हो गई थी तो भाई अपने भाईचारा ही निकल गए। तो आज ये होने वाला है कि आज थोड़ी बहुत हाइपर राइडिंग और इवनिंग नाइट राइडिंग होगी। तो देखते हैं भाई क्या ही होता है। तो आप लुक चेक कर सकते हो भाई, RS का क्या ही लग रहा है। तो आज 5 गाड़ी है, आज 5 राइडर साथ में भाई राइडिंग होगी, कुछ ज़बरदस्त होगी। तो अभी हम राइडिंग पे चलेंगे और देखेंगे क्या होता है भाई। मिलते हैं अभी थोड़ी देर में। तो हेलो गाइस, हम लोग आ चुके हैं बाइक पे। तो अब यहाँ से हमारी होगी थोड़ी बहुत हाइपर राइडिंग। हमारी थोड़ी हाइपर राइडिंग है। अबे ये कौन आ गए भाई। हमारे ग्रुप में एक RC वाला भी जुड़ गया। RC वाला भी ब्लॉगर है। भाई क्या कट निकाला भाई। भाई अपना भी शूट हो रहा है भाई। भाई रैंडम पब्लिक बंदे शूट कर रहे हैं। बच्चे का रिएक्शन साइड में देख ही सकते हो। ये क्या सीन था। ओ भाई वीडियो बढ़ गई पीछे। ये सही था भाई सीन। भाई विली खतरनाक। भाई लीडिंग चेक करो। डर लग रहा है यार। मेरे को इतनी आदत नहीं है यार, पता है आप लोगों को 2 या 3 से चलने की आदत है। यहाँ 4-5 बाइक हो गए और एक तो RC भी आ गई एक नई। तो पीछे से साए साए निकल रहे हैं।
हो रहा है, क्या सीन हो रहा है, मुझे तो ये पसंद नहीं है बिल्कुल भी। तो आपने को सीधी चलानी पसंद है और थोड़ी बहुत कटिंग, ऐसा सीन नहीं है भाई, जिग जैग वाला। ये आरसी वाले तो भाई सही चल रहे हैं। हमको लगा हमारे साथ हाइपर राइडिंग करेंगे, हमारी हाइपर राइडिंग देख के थोड़ी बहुत तो बूस्ट आई होगी इनमें। भाई क्या कटिंग फटिंग चल रही है भाई। पता क्या तुम्हारा क्या सीन हुआ है, तुमसे लीन नहीं हुई। नहीं लीन हुई है, मैंने पूरी नहीं मिटाई उस तरफ से, वो गाड़ी वाला भी लीन कर रहा था, मैंने यूँ मिटाई तो देखना रहा था। कैमरा चालू कर लो, मैं गिर जाऊंगा तो तुम्हारे पास आ जाएगी। हाँ चला हुआ है। अबे चलो मत, मैं मार रहा हूँ वैसे ही। अरे रुको, अरे रुक जा, ओए रुक जा, अरे सुनो, रुक जा, सिक्योरिटी साथ जाएगी तेरे। क्लच को 4 उंगली पे मत पकड़ो, झटका आता है ना तो ये छूट जाता है हैंडल। देखो पूरा हैंडल पकड़ो, सिर्फ 2 उंगली रखो, 2 से छोड़ो। भाई इनका स्टॉपरी मार रहे थे यार, ये टूट गया है पूरा। यार उस्मान भाई इस पे गई थी, पता है मीटर ने बचा लिया गाड़ी को, सारा प्रेशर मीटर पे पड़ा है। भाई ये इनका मीटर चला गया है, मीटर बस प्लेट गई है और कुछ नहीं। लेकिन भाई की सेफ्टी देखते हुए लगी नहीं, शुक्र है, चलो बढ़िया है, वरना सीन हो जाता है यार। भाई की बिली वो मेरी जान। ये है मेरे भाई की बिली।
आरसी को टक्कर दे रही थी। क्या बात है, कौन सी आरसी 200? भाई हो गया, बर्न आउट हो गया। बर्न आउट हो गया।